लोग हंसेंगे मैं बोलूंगा तो, लेकिन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट सर, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट सर। डॉग बाइट सर, जीएचएमसी में इन द ईयर 2023 सर 30,289 सर। इन द ईयर 2022 80,281। आप बताइए, जो लोग तरक्की का दावा कर सकते हैं वो कुत्तों को बाइट करने से नहीं रोक सक रहे हैं और कुछ इंतजाम नहीं कर रहे हैं, वो क्या करेंगे बताइए। अब आवाम ने आपको मौका दिया, आप इसके लिए सीरियसली कुछ करिए सर। द डॉग बाइटिंग इज राइजिंग सर। इतने कुत्ते हैं सर कि इतने कुत्ते हैं, कहीं भी जाओ कुत्ते, मोटरसाइकिल पे जाओ कुत्ते हैं, बच्चे यहां जाते हैं, बच्चे जाते हैं बाइक्स पे, कुत्ते हैं। तो ये बहुत ही एक सीरियस मैटर है सर। मेरे पास डॉग बाइट्स के पूरे केसेस का है सर। सुबह फजर की नमाज में सर जनवरी में 2580, फरवरी में 2475, मार्च में 2575, अप्रैल में 2642, मई में 2921, जून में 2000। सर कोई भी महीना ऐसा नहीं है जहां पे 2000 से कम डॉग बाइट्स हुए। तो मैं उम्मीद करता हूं सर कि दीज आर द इश्यूज जिस पर कोई बात नहीं करता है, और हमारे हैदराबाद के रेसिडेंट्स सर दे गेट एंग्री एंड अपसेट। व्हाई आर द लेजिस्लेचर्स नॉट टॉकिंग अबाउट दीज इश्यूज सर? द पोल्यूशन इज बिकमिंग एन इश्यू सर, द ट्रैफिक जैम इज बिकमिंग एन इश्यू सर। वी नीड टू हैव मोर पैरेलल रोड्स, वी नीड टू हैव मोर फ्लाईओवर्स सर, वी नीड टू हैव मोर bus connectivity sir, we need to have more metro trains sir, we need to have junction improvements sir. So pollution बढ़ रहा है सर। मैं उम्मीद करता हूं कि हुकूमत इस ताल्लुक से भी जरूर संजीदगी के साथ गौर करेगी सर।